أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور صدق الله العلي العظيم और बलंतर सलावत पढ़ने मोहम्मद कुरान हकीम जो खुद किताब नूर है उसके उस मखसूस सूरे की आयत जिस सूरे का नाम सूरे नूर है और वो आयत जिस आयत का नाम आयत नूर है और जिसमें हक सुभानहु व तआला ने इल्म हिदायत के शजरे नूर का तआरुफ कराया है। इल्म हिदायत, इल्म खुद नूर है, हिदायत खुद नूर है। मजाजन ही नहीं, हकीकतन नूर है। कभी ये होता है किसी चीज़ को मजाजन यानी एक तशबीह के तौर पर सिमिली के अंदाज़ में या मेटाफोरिकल एक्सप्रेशन में वो जो फिगर्स ऑफ स्पीच हैं, जो सनायर हैं, बदायर हैं, जिन्हें बहुत टेक्निकल लिटरेरी टर्मिनोलॉजी में मुहस्सिनात लफ्ज़िया और मुहस्सिनात मानविया कहते हैं, जो अदब व बलागत की किताबों में ये बातें हैं। देखिए, बहुत मुश्किल मुश्किल लफ्ज़े में कहता हूँ, फिर हर लफ्ज़ को आसान बना देता हूँ, तो हर लफ्ज़ की तरफ तवज्जो किया कीजिए। ऐसा ना हो कि मुश्किल लफ्ज़ सुनी तो बस वहीं ठिठक के रह गए, आगे भी सुन लिया कीजिए। और कहता इसलिए हूँ ताकि ये अल्फाज इस मिंबर से आपके पर्दे समात तक पहुँचते रहें और आपके दिल और दिमाग में नक्श हो जाएं। मिंबर हुसैनी और मजलिस हुसैनी के फ्यूज़ो बरकात तो बेशुमार हैं, लेकिन उसमें सबसे सामने की जो खैरात बढ़ती है यहाँ से, वो तहजीब सुखन की खैरात। अल्लाह
یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ نہ جانے کتنے ایسے حضرات ہیں جنہیں میں ذاتی طور پر جانتا ہوں اور انہوں نے میرے سامنے اعتراف کیا، اور کتنے ایسے ہیں کہ جنہوں نے لکھ کر اعتراف کیا ہے، اسی بمبئی شہر میں موجود ہیں، لکھنؤ میں موجود ہیں، دہلی میں موجود ہیں اور دنیا کے مختلف ملکوں میں موجود ہیں، جو مل کے جب گفتگو کرتے ہیں اور بہت اچھی شستہ سلیس نفیس فصیح بلیغ مؤثر دلنشین جاذب توجہ اردو بولتے ہیں، اور ہم پوچھتے ہیں آپ نے اردو کہاں سے سیکھی، تو فخر سے کہتے ہیں ہم نے تو آقا حسین کی مجلسوں سے سیکھا، کیا کیفیت ہوگی، کتنی پاکیزہ ہوگی وہ مجلس، جس مجلس میں شرکت ہو جائے تو لوگوں کی زبان پاک ہو جاتی ہے، زبان کا پاک ہو جانا اور بلند ہو جانا یہ نشانی ہے کہ یہاں انسان کے فکر و خیال کی دنیا بھی نورانی ہو جاتی ہے، تو یہ قدریں باقی رہنی چاہیے۔ روزانہ یہ ضد نہ کیا کیجئے کہ مولانا آسان زبان بولیے، ہم ممبر سے اترنے والے نہیں ہیں، ہم کھینچ کے آپ کو اوپر لانے والے ہیں، ڈائری لے کے بیٹھیے، پین لے کے بیٹھیے، قلم لے کے بیٹھیے، قلم ہمیشہ ساتھ رکھا کیجئے، قلم یاد رکھیے، قلم اس نیت سے بھی ساتھ رکھا کیجئے، اسے ہم ہمیشہ سینے سے لگائے رکھیں گے، اس لیے کہ یہ تمنائے رسول ہے، رسول نے آخری وقت ایک چیز مانگی تھی، دنیا نے نہیں دی، ہم ہر وقت قلم ساتھ رکھیں تاکہ رسول کی یاد بھی باقی رہے، یا رسول کا غم بھی تازہ رہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آخری تمنا، آخری خواہش جو پوری نہ ہو سکی، ذرا سوچئے گا، آپ توجہ سے سن رہے ہیں، میں تو کبھی کبھی بلکہ اکثر راتوں میں تنہائیوں میں یہ روایتیں پڑھ کے گریا کرتا ہوں، دل امنڈ آتا ہے، شہنشاہ کائنات، امام المرسلین، خاتم النبیین، محبوب الہی، وہ محبوب الہی جس سے محبت کرنے والے بھی محبوب الہی بن جاتے ہیں، کیا یہ سب صرف شاعری اور ذاکری اور خطابت ہے؟ ہر لفظ سچا ہے نا، صداقت کی ترازو میں تلے ہوئے الفاظ ہیں نا، یہ کوئی لفاظی ہے؟ وہ رسول جو خاتم النبیین ہے، جو امام المرسلین ہے، جو رحمت للعالمین ہے، جو معلم انسانیت ہے، جس کے صدقے میں انسانوں کو اور کلمہ گویوں کو دنیا بھی ملی، آخرت بھی، اور وہ رسول آخری وقت میں بیماری کی کیفیت میں ایک چیز طلب کرے اور نہ ملے، کیا یہ غم بھلا دیا جائے گا؟ کبھی کبھی پورے پورے تاریخی قضیوں کا محاکمہ کسی ایک نقطے سے ہو جاتا ہے،
جو تاریخی اختلافات ہوتے ہیں ایک نقطے سے. تو قلم سے محبت کیجئے، قلم سے عشق کیجئے، قلم کو ہمیشہ سینے سے لگائے رکھیے. اور ایک بات اور عرض کروں، اس آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر اللہ کی اس انسان کے اوپر سب سے بڑی نعمت کا نام معصومین کے وجود کے بعد یہ قلم ہے. قلم سورہ اقرا پڑھ لیجئے، سورہ اقرا میں قلم کا کس انداز سے تذکرہ ہوا ہے. اور یہ قلم جو ظاہری ہے، یہ تو بس ظاہری قلم ہے، اس کا بھی احترام سکھایا ہے حدیث میں، تاکید ہے قلم کا احترام کرو. وہ پرانے زمانے میں کلک کے قلم ہوتے تھے نا، سیٹھے کا تختی پہ لکھنے والا قلم، تو اسے تراشتے تھے، اس کے تراشے زمین پہ گر جاتے ہیں. حدیث میں ہے وہ تراشے زمین پہ نہ گرنے دو، اسے اٹھا کے احترام سے دفن کرو، یا کہیں ایسی جگہ رکھو جہاں تمہارے پیروں کے نیچے نہ آئے. قلم کا احترام سکھایا گیا، کیوں؟ چونکہ وہ وسیلہ کسب علم ہے. کیا ہے؟ علم حاصل کرنے کا ایک ظاہری ذریعہ ہے قلم. چونکہ علم حاصل کرنے کا ایک ظاہری مادی ذریعہ ہے قلم، تو اس کی یہ عزت سکھائی، تو جو باب شہر علم ہوگا اس کی کیا عزت ہوگی، جو شہر علم ہوگا اس کی کیا عظمت ہوگی. شہر علم ہوگا اس کی کیا عظمت ہوگی، اور جو باب شہر علم ہوگا اس کی کیا عظمت ہوگی. کتنی عزت کرنی چاہیے. اگر اس سیٹھے کے قلم کے تراشوں کو اٹھانے کا حکم دیا گیا ہے، حکم دیا گیا کہ اسے اٹھاؤ زمین پر پھینک نہ دو، تو بجا ہوگا نا کہ جب باب شہر علم چلے تو اس کے قدموں کے نیچے کی خاک اٹھائیں، آنکھوں سے لگائیں، سر پہ رکھیں، بوسہ دیں، اور جب نماز پڑھیں تو اسی پہ پیشانی رکھیں. بہرحال یہ سب تو وہ برجستہ جملے ہیں جو فوراً آپ کو مخاطب کرتے وقت اور آپ کو مخاطب کرتے وقت زبان پر جاری ہوتے چلے جاتے ہیں، کہتا چلا جاتا ہوں. کہنا صرف یہ تھا کہ یہ شکوہ نہ کیا کیجئے کہ الفاظ بہت سخت ہیں. مجھے معلوم ہے سخت الفاظ ادا کرتا ہوں تو اس کے ساتھ آسان بھی ادا کرتا ہوں. اور پھر یہ بھی ہے، اس کو بلا وجہ تو نہیں کہتے کہ یہ مجلس مکتب حسینی ہیں، یہ مجلس مدرسہ حسینی ہیں، یہ مجلس اوپن یونیورسٹی ہیں. یونیورسٹی سے، کالج سے، مکتب سے، مدرسے سے آدمی کچھ نہ کچھ نئی بات سیکھتا ہے. یہ نہیں کہ سنی ہوئی بات سنے چلے جا رہے ہیں، سیکھنا ہے نا کچھ. تو قلم لے کے آئیے، ڈائری لے کے آئیے، کوئی نیا لفظ، نیا ٹاپک، نیا عنوان، نیا کیپشن، نئی ترکیب، کوئی نیا استعارہ آئے سامنے اسے نوٹ کیجئے، جا کے ڈکشنری میں تلاش کیجئے، استادوں سے پوچھئے، اور جب تک اس کا کوئی معقول جواب دینے والا استاد نہ مل جائے تو پھر جا کے تل تھپنے سے گھر نہ بیٹھ جائیے. آرام سے جا کے سو گئے. انسان سونے کے لیے نہیں پیدا ہوا ہے، انسان وہ ہے کہ جو اس پوری کائنات کی ہر سوتی ہوئی حقیقت کو جگانے کے لیے پیدا ہوا ہے.
हिम्मतें बुलंद रखो, हिम्मतें। उस इंसान कामिल की ज़िंदगी पर नज़र रखो जिसने एक मर्तबा सहर को देखा और कहा, ए सहर बता कि कभी तूने अली को सोता हुआ पाया है। शायद इसी मिंबर से मैंने अर्ज़ किया था, यानी अली इब्न अबी तालिब उस जिंदा बेदार का नाम है जो सहर को जगाता था, सहर उसको नहीं जगाती। सहर को जगाते थे, सहर अली को नहीं बेदार करती थी। और दूसरे मकाम पर एक जुमला और है हजरत ने, हालांकि मसाइब के ज़हन में आता है लेकिन आपको आज सुना के आगे बढ़ूँ, एक तसलसल से ज़हन में मज़मून आ रहा है तो अर्ज़ करता जा रहा हूँ। यही मौला हैं, मौलाए कायनात, यानी यानी आका हुसैन के बाबा, यही मौला अली हैं। सर शिगाफ्ता हो चुका है, ज़रबत लग चुकी है, मस्जिद से जब गलीम में लाया गया है घर पर, तो बस चंद लम्हों के बाद कहा कि सब लोग हट जाओ, मुझे तन्हा छोड़ दो और मुझे घर के मेहराब इबादत में तन्हा छोड़ दो। और उस वक्त तक मशगूल ज़िक्र तस्बीह तहलील तमजीद इलाही करते रहे जब तक सूरज निकल नहीं आया। और जब उस रोज़ सूरज निकल रहा था तो फिर अली ने सूरज से पूछा, ए सूरज बता कभी तूने अली को सोता हुआ पाया है। बुलंद हो गई ना आपकी आवाज़ें, ज़ब्त कीजिए। यह है इमाम अली, यह है अमीरुल मोमिनीन, यह है इमामुल मुत्तकीन, यह है मौलल मुवहिदीन, यह है वो ज़ाते गिरामी जिसे अल्लाह ने वो लक़ब दिया है जो उसके लिए मखसूस है, यानी अल्लाह भी मौला है, रसूल भी मौला हैं, अली भी मौला हैं। यह है ज़ाते गिरामी। तो बात से बात निकलती ही चली जा रही है, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम का वजूद मुबारक और ख़ुद हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम का वजूद, मजाजात क़ुरानी की तावीलात अहले बैत के ज़िम्न में ये बात आती है कि नूर का कलम जिसे कहते हैं वो दरअसल कुनियत है मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये तावीलात की बात है, देखिए हम तो खुदा की कसम खुल के फ़ज़ाइल पढ़ नहीं पाते, वरना लोगों का संभालना मुश्किल हो जाएगा। लोग फ़ज़ाइल का तहम्मुल नहीं कर सकते। क्या है हकीकत मुहम्मदिया, क्या है हकीकत अलविया, क्या है हकीकत फ़ातिमिया, क्या है हकीकत हसनिया, क्या है हकीकत हुसैनिया, ये सारी नूरी हकीकतें और नूरानी हकीकतें आयत नूर के ज़िम्न में मौजूद हैं। शजर नूर का तज़किरा है। तो आज एक बात की तरफ इशारा करूं, सिर्फ एक बात की तरफ। इतने मसाइल सामने होते हैं, मुझे मालूम है एक नुक्ता, एक मौजू मैंने सामने रखा, लेकिन इतने मसाइल होते हैं, तकाजे हैं ज़िंदगी के तकाजे। मुझसे तो कोई कहता है किसी बात का ऐलान कीजिए तो उस ऐलान के लिए भी एक तमहीद कायम करनी पड़ती है और वक्त वही महदूद है। तो बहरहाल इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़ज़ाइल में
और बातें वहाँ, एक बात सिर्फ यही सामने रखिए, कितनी बड़ी फजीलत है, कितनी बड़ी खसूसियत है आम नुक्ते नज़र से, जो वाकई इनकी बड़ी फजीलतें हैं वो तो मैं बयान ही नहीं कर सकता। आम नुक्ते नज़र से इंसानी उफ़ूक ज़हन को सामने रख कर कितनी बड़ी फजीलत है, ये नस्ल इंसानी का सिलसिला कब से है, कब से है? अगर ये आम तारीख़ें तस्लीम कर लें हम, जो मुसलमान मुअर्रिखीन ने लिखी हैं, तो हज़रत आदम अला नबीना व अलैहि सलातु व सलाम से लेकर और हज़रत आदम से लेकर हमारे पैगंबर ख़ातम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तक, तकरीबन 10,000 या 11,000 या 12,000 13,000-14,000 बरस ऐसे ही गुजरे हैं आम तारीख, ठीक है ना, जनाब आदम से लेकर हमारे आदम से लेकर हज़रत ख़ातम तक तकरीबन 10,000 या 12,000 या ऐसे ही, बस इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन सोचिए 10,000 साल तक या 12,000 साल तक तमाम इंसानों की और ख़ुसूसियत के साथ अरब तारीख़ को उठाकर देखें, नस्ल इब्राहिम, नस्ल इस्माईल, क़ुरैश, अरब, है ना, अंबिया की तारीख़, अंबिया के औलादें, अंबिया के शजरे और औसियाए अंबिया, बहुत से नाम मुकर्रर मिलेंगे, बहुत से नाम एक से ज़्यादा मर्तबा मिलेंगे आपको, लेकिन इस पूरे अरसे में ये दो नाम अल्लाह ने अपने ख़जाने में छुपा के रखे थे, हमारे इमाम हसन से पहले और इमाम हुसैन से पहले कोई बच्चा ऐसा नहीं पैदा हुआ जिसका नाम हसन या हुसैन रखा गया। खुद ये एक ज़ाहरी फजीलत ऐसी है जिसे हम कहते हैं आम इस्लाम में संग मील, मालूम होता है कि इसके पहले इंसानी दुनिया कुछ और थी, इसके बाद इंसानी दुनिया कुछ और होगी। और अरब कल्चर क्या था, आज भी उठा के जो स्टूडेंट्स हैं जाके देखें, जो लोग कल्चरल हिस्ट्री पे रिसर्च करते हैं, अरब कल्चर ये था कि अपने बेटों का नाम उमूमन अब क्या कबीह रखते थे, देख लीजिए कैसे कैसे नाम हैं, सखर, हर्ब, उमैया, मतलब और बहुत से नाम लूँ या ना लूँ छोड़िए, जाने दीजिए, यानी अरबी नाम आप देखेंगे तो हर नाम के मानी में आप सोचेंगे कि हैं ये क्या है? सख्र यानी क्या, चट्टान, पत्थर, अब किसी आदमी का नाम रख दिए चट्टान है? हम लोगों के यहाँ देहाती ज़बान में जो बड़ी मोटी चट्टान होती है क्या कहते हैं उसे, गांव की ज़बान भी बोलो ना, गांव की ज़बान ज़बान होती है, बड़ी भारी चट्टान जो किसी से ना उठे उसे हमने सुना है, और ये कोई ज़बान का हिस्सा है, भोजपुरी ज़बान है और अवधी ज़बान है और कितनी ज़बानें हैं, तो जब घर बनता है मकान बनता है कहते हैं भोट उठा लाओ, अब किसी इंसान का नाम रख दीजिए आप, किसी इंसान का नाम रख दिए चट्टान, पत्थर, अरे हमारे यहाँ तो बहुत से बड़े मुहर्रिख का नाम है क्या, इब्न हजर, क्या नाम हुआ, हजर, हजर किसे कहते हैं, पत्थर, पत्थर के यहाँ भी बेटा होता है। अब ये अरब कल्चर था, इनमें किसी का मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, ये कल्चरल हिस्ट्री डिस्कस कर रहे हैं। इब्ने हजर, और भी अजीब अजीब नाम है, किसी का नाम कसीर है और जब इब्ने कसीर कहा जाता है तो जहन को अजीब झटका लगता है, ये क्या नाम हुआ, कसीर का बेटा, कसीर यानी जायद, बहुत से,
कल्चर खुद अपने देखिए ना, कल्चर कैसा कल्चर है। इब्ने दुरैद ने एक किताब लिखी है इल्म इश्तिकाक में, और बहुत से और हजरात ने भी इस रिवायत को नकल किया है, अदबी रिवायत है। पूछने वाले ने पूछा कि भाई तुम अरबों में ये क्या रस्म है, ग़ुलामों के नाम बहुत अच्छे रखते हो, दिलावेज सुनने में अच्छा लगता है, बोलने में अच्छा लगता है, पुकारने में अच्छा लगता है, और बेटों के नाम ऐसे रखते हो, कुत्ता बिल्ली कुत्ते का बच्चा। अब मैं तर्जुमा सुना रहा हूँ, असल लफ्ज नहीं सुना रहा हूँ, डिक्शनरी में ढूंढिएगा जाके। हैं अजदहा पत्थर चट्टान ये सब क्या है, बेटों के नाम ऐसे रखते हो और ग़ुलामों के नाम अच्छे अच्छे रखते हो। ये अरब कल्चर था कौन सा, जाहिलियत वाला, जाहिलियत। कहा कि हम अपने बेटों का नाम रखते हैं दुश्मनों के लिए, ग़ुलामों का नाम रखते हैं अपने लिए, हम अपने छोटे मोटे दिन भर के कामों के लिए सुबह से शाम तक ग़ुलामों को आवाज़ देते हैं, अरे पानी ले आना, रोटी ले आना, सौदा ले आना, ये कर देना वो कर देना। जब हम अपने ग़ुलामों को पुकारें तो अच्छा लफ्ज़ हो और हमें सुनने में अच्छा लगे, बोलने में अच्छा लगे। बेटों का नाम रखते हैं दुश्मनों को खातिर में रखकर, कि दुश्मन अगर हमारे बेटा का नाम ले तो उसके लिए एक मकरूह नाम सामने आए, करी मकरूह दुरुस्त खुश खुरदुरा, क्या कहूँ, कैसे मैं उस जाहिलियत की ज़हनियत और तहजीब को किन लफ्ज़ों में समझाऊँ। ये सब किताबों में दर्ज है। अच्छा, तो जिस तहजीब में और कल्चर में ये था कि बेटों के नाम हमेशा मकरूह रखे जाएं या सख्त रखे जाएं, दुरुस्त रखे जाएं, दुश्मनों को सामने रख के जहन में रख के नाम रखे जाएं, नाम रखना ये बहुत बड़ी कल्चरल अलामत है इंसान के जहन और कल्ब और ज़बान और तहजीब की। पूरी अलामत एक लफ्ज़ में ज़ाहिर होती है जो वो अपना या अपने बेटे का नाम रखता है, समझ रहे हैं आप, ज़बान की लताफत, तहजीब की लताफत, दिल और दिमाग की रोशनी ज़ाहिर होती है जब आप अपने बच्चे का नाम रखते हैं। तो ये थी जाहिलियत की सूरत हाल। तारीख गवाह है कि सबसे पहले दुश्मन को सामने रख के नहीं, खुद को सामने रख के नहीं, खुदा को सामने रख के अपने बच्चों का हसीन तरीन नाम सरकार रिसालत महा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। ने रखा और बअम्र इलाही रखा, खुदा के हुक्म से रखा, खुदा का बताया हुआ नाम रखा। जिब्राइल आए मुबारकबाद देने के लिए, जब हसन अलैहिस्सलाम पैदा हुए तब भी, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पैदा हुए तब भी जिब्राइल आए, उन्होंने मुबारकबाद दी अल्लाह की तरफ से, तमाम फरिश्तों की तरफ से, अपनी तरफ से, और उसके बाद कहा या रसूल अल्लाह आप अपने नवासों का नाम जनाब हारून वसीए मूसा अलैहिस्सलाम के बच्चों के नाम पर शब्बर रखें, शब्बीर रखें। पैगंबर ने फरमाया ये सुरियानी और इब्रानी ज़बानों में नाम हैं, हम तो अरबी ज़बान रखते हैं। कहा फिर शब्बर का नाम हसन रखिए, शब्बीर का नाम हुसैन रखिए। आप समझ रहे, सिर्फ नाम के, सिर्फ एक नाम के हवाले से, ये नाम नहीं है, आदम से लेके कयामत तक तारीख इंसानी दो हिस्सों में बांटी है। पहले क्या तहजीब और तसव्वुर था, अब क्या तहजीब और तसव्वुर है। अब हर शख्स चाहता है कि उसके बच्चे का नाम अच्छा रखा जाए, हर शख्स चाहता है उसके बच्चे का नाम खूबसूरत रखा जाए, हर शख्स चाहता है उसके बच्चे का नाम बामानी रखा जाए, जाज़िबे तवज्जो, जाज़िबे समाअत, सुनने में बोलने में लिखने में हर तरह अच्छा मालूम हो। ये मसला सिर्फ दीनी और इस्लामी नहीं है,
इसके मानी है कि मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम ने पूरे आलम इंसानी की सोच बदल दी, फिक्र बदल दी, तहजीब बदल दी और बच्चों की कदर शनासी सिखा दी। तो खुद ये नाम नामी हुसैन तारीख का मुनफरिद नाम है। आका हुसैन से पहले किसी का नाम हुसैन नहीं हुआ। अब बाद में लोग उनके नाम नामी पे अपना नाम रखते हैं, बच्चों के नाम रखते हैं, ये अलग बात है। उनसे पहले किसी का नाम हुसैन नहीं हुआ और उनके भाई हसन से पहले किसी का नाम हसन नहीं हुआ। और फिर हसन और हुसैन दोनों नाम मुश्तक किस मादे से हैं? रूट वर्ड क्या है? हुसन, हे सीन नून, हुसन। और ये हुसन हर तरह का हुसन जहाँ भी हो कायनात में उसका सरचश्मा तलाश कीजिएगा तो इन दो जवानों में मिल जाएगा। बहिश्त का हुसन भी इन्हीं के दम कदम से कायम है, इस ज़मीन का हुसन भी इनके दम कदम से कायम है, कहकशाओं का हुसन भी इनके दम कदम से कायम है। खुदा की कसम ये अल्लाह के पांच अनवार वो हैं कि पूरी कायनात में, मखलूकात में, इम्कानात में जहाँ कहीं भी रोशनी की कोई किरण या नूर का कोई परतो है वो इन्हीं के रूए मुबारक का अक्स है। ये है नूर मुजर्रद। खसूसियत के साथ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तज़किरों में ये तज़किरा मिलता है। मौलाना जामी मशहूर सूफ़ी, मशहूर तज़किरा निगार, मशहूर नात निगार, मशहूर रूहानी बुज़ुर्ग मुसलमान तहजीब व सकाफ़त के मौलाना अब्दुर्रहमान जामी ने लिखा है कि इमाम हुसैन के की पेशानी पर और आपके रुखसार पर ऐसा नूर होता था कि आप जहां बैठ जाते थे कितना ही अंधेरा हो वो जगह रोशन हो जाती थी। अनवार हुसैन, अनवार हुसैन, जाहिरी तौर पर भी नूर और बातनी तौर पर भी नूर। अनवार हुसैन और अकदार हुसैन, वैल्यूज़, अकदार। आपकी ज़ात गिरामी से जो हिदायत के चश्मे फूटे, जो लोगों को गाइडेंस मिली, हिदायत मिली, इल्म मिला, इरफान मिला, उसकी तो कोई इंतहाई नहीं है। कबल इसके कि मैं इल्मी निकात की तरफ इशारा करूं, जिसका आज शायद मौका ना मिले, अब रोज़मर्रा की ज़िंदगी से मुतालिक एक दो रिवायतें अर्ज़ कर दूँ। एक सलावात पढ़िए मोहम्मद वाले में, तशरीफ ले जा रहे हैं। अच्छा, इससे पहले एक वाकया और सुन लीजिए। बेटे किसके हैं? बेटे किसके हैं? मौला अली के बचपन का वाकया सुनाऊं आपको? शायद ये वाकया ज्यादा जिक्र नहीं होता। मौला अली का जब जाहिरी बचपन का जमाना था तो अक्सर अपनी मादर गिरामी हजरत फातिमा बिनते असद से कहते थे, मादर गिरामी वो पड़ोस में जो एक घर है ना, वहाँ जो बच्चा है फला, मेरा हिस्से का आधा खाना उसे दे दीजिएगा। बीबी कहती थी, मैं पहले सब घरों में भेज चुकी हूँ,
कहा नहीं, मगर मैं चाहता हूँ कि मेरे हिस्से का आधा खाना उसे दिया जाए। आप देती थी ये जाके दे के आते थे उन गरीब भूखे नादार बच्चों को, और वापस आके देखते थे कि प्लेट फिर लबरेज है, पूरा हिस्सा रखा है, माँ ने फिर पेट भर के खाने के लिए दे दिया। कहा नहीं मादर गिरामी, नहीं, मैं आधा दे चुका हूँ, अब मैं पूरा हिस्सा नहीं लूँगा, आधा ही लूँगा। मिजाज पहचान रहे हैं ये अहले बैत कौन अहले बैत हैं, ये शजरे नूर के अफराद कौन हैं, इंसानियत पर क्या क्या एहसान है इनका, याद रहेगा ये वाकया। उस अमीरुल मोमिनीन, उस इमामुल मुत्तकीन, उस अबुल मसाकीन, मिस्कीनों और यतीमों के वालियो वारिस अली के बेटे हैं हुसैन। तो आका हुसैन की रविश क्या है, वो भी वही है, आका हसन की भी रविश वही थी, इनकी भी रविश वही है। अब चंद तारीखें लोग, चंद वाक़े मशहूर हो जाते हैं, वरना इनके तो रोज़ाना ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होते थे। घर से निकले, तशरीफ़ ले जा रहे हैं, और रास्ते में जैसे आजकल आप क्या कहते हैं, फुटपाथ, और जो लोग फुटपाथ पे सोते हैं उनका दर्द किसी को नहीं महसूस होता, हालांकि वो मज़दूर होते हैं जिनके हाथ के हुनर से आपके घर बनते हैं और रोशन होते हैं। बेसाख्ता याद आ गए मुझे, एक शायर थे शायर अहले बैत राकिम लखनवी साहब, उन्होंने फरमाया है वो जो फुटपाथ पे आसूदा हैं, वो जो फुटपाथ पे आसूदा हैं उनके जहनों में भी घर होते हैं। वो जो फुटपाथ पे आसूदा हैं उनके जहनों में भी घर होते हैं। बहरहाल इनकी कौन कदर करता है, माशाल्लाह जिसके पास जितना ज़्यादा रुपया पैसा हो जाता है वो उतनी ही ऊंची गाड़ी पे बैठ के जन से निकल जाता है, है? कौन रुक के देखता है, कौन ठहर के किसी को देखता है क्या खा रहा है कैसे खा रहा है। आका हुसैन अपने फरस पर हैं, घोड़े पर चले जा रहे हैं, देखा कि कुछ हबशी जवान, हबशी सियाह गुलाम स्लेव्स, ये बैठे हुए सूखी रोटी खा रहे हैं, और उनमें से एक ने कहा अबू अब्दुल्ला हमारे पास यही मैसर है, आइए आप हमारे साथ भी खाना खा लीजिए। आका ने फौरन घोड़ा रोका, उतर आए, वहीं जमीन पर उनके साथ बैठ गए। हुसैन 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 शफकत के साथ मोहब्बत के साथ बैठे और थोड़ा सा जो भी उस सूखी रोटी से खाया, और जब देखा कि सब खा चुके, कहा देखो भाई तुमने हमें दावत दी, हमने तुम्हारी दावत कबूल की, अब मैं दावत दे रहा हूँ, सब लोग चलो मेरे साथ। ये नहीं कहा घोड़े पे बैठे हुए पलट के देखा कि भाई ये क्या खा रहे हो तुम और ये मुझे खिलाओगे, आओ चलो सब लोग हमारे यहाँ, हम खिलाते हैं। खिलाते तब भी, मगर ये अंदाज नहीं था, और हमारे यहाँ जैसे ही उन्होंने कहा अबू अब्दुल्ला फरजंदे रसूल अरे हमारे साथ भी खाइए, घोड़े से उतरे जमीन पर बैठे, उनकी सूखी रोटी में से कुछ तनावुल फरमाया और उसके बाद कहा कि तुम्हारी दावत हमने कबूल की, अब तुम हमारी दावत कबूल करो, चलो सब आए खुशी खुशी आका के साथ, आका की डेहड़ी पे बैठे, आका ने बेहतरीन खाना खिलाया, सबको मालामाल किया, और जब जाने लगे तो लोगों ने कहा आपने बहुत दे दिया। कहा कैसी बात करते हो, इनके पास तो जो कुछ था इन्होंने सब दे दिया था हमें, हमारे पास तो अभी बहुत कुछ मौजूद है। इसे कहते हैं सखी हुसैन। पहचाना हुसैन, कौन है हुसैन, सीरत
सीरत, किरदार, नमूने अमल, क्या मकाम तहारत है, क्या मकाम अजमत है, क्या नूर के पैकर हैं ये। मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, फिरदौस के मालिक हैं, अर्श नशी हैं, अफलाक नशी हैं, हैं? और किस तरह गरीब फ़कीर ग़ुलामों के साथ बैठ गए, खाक पर तनावुल फरमाया और किस तरह उन्हें नवाजा। एक वाक़या और सुन लीजिए, मैं महसूस कर रहा हूँ आपकी आंखों में आंसू आ रहे हैं, और मैं यही चाहता हूँ सब्र से सुने, सब्र से सुने। शोर वाह वाह का, सुभान अल्लाह का अपनी जगह, उसका अपना एक हुस्न है, ये सुने, आँखों से आंसू बहें तो उसे जब्त करें, दिल को गुदास करें। दिल सख्त हो गए ना, इन दिलों को नरम बनाएं, गुदास बनाएं, ऐसा दिल को वसी करें कि सारी इंसानियत की समाई हो उसमें, हर इंसान की कदर शनासी सीखें, गुरूर और तकब्बुर को निकालें, दिल पाक करें, दिल को रोशन करें, किसके जिक्र से, नूर खुदा हुसैन, आफ्ताब इमामत हुसैन, माहताब विलायत हुसैन, वो हुसैन जिसके लिए रसूल ने कहा है हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, वो हुसैन जिसके लिए रसूल ने कहा है। मैं अक्सर ये हदीसें ही सुनाता हूँ, क्यों, इसलिए कि ये सादा से जुमले वो हैं जो आपको याद हैं, याद हो सकते हैं नई नस्ल को, बच्चों को, और फिर ये वो हैं जो चैलेंज है पूरे आलम इस्लाम में, कोई ऐसा नहीं है जो कहे ये हदीस आपने कमज़ोर या ज़ईफ़ या गलत सुना दी। हदीस आपने भी लिखी, आपकी किताबों में भी मौजूद है, आपको भी ज़बानी याद है, मगर हदीस के अल्फाज की गहराई में उतरने की कोशिश नहीं करते। कौन है हुसैन? दूसरा वाक़या इसी तरह सुन लें, आका तशरीफ़ ले जा रहे हैं, तशरीफ़ ले जा रहे हैं, देखा एक जगह, वही कहूँ, फुटपाथ किनारे, रास्ते के किनारे एक हबशी ग़ुलाम बैठा हुआ है, महमूम, महजून, गमज़दा, फ़िक्रमंद, और उसके हाथ में रोटी का एक सूखा टुकड़ा है। उसके सामने एक, अब ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर चुका हूँ और बहरहाल ज़बान का लफ्ज़ है, एक कुत्ता बैठा हुआ है, भूखा प्यासा कुत्ता, वो कुत्ता उसे देख रहा है, जानवर, और ये उसको देख रहा है, दोनों एक दूसरे की आँखों में आँखें डाल के देख रहे हैं, और ये उस रोटी में से एक टुकड़ा उसे खिलाता है और एक टुकड़ा खुद खाता है, एक टुकड़ा उसे खिलाता है, एक टुकड़ा खुद खाता है। क्या मंज़र था, आका ने घोड़ा रोका, वहीं खड़े हो गए, घोड़े से उतरे। देखो नेकियों की कदर शनासी, आका हुसैन, आका हुसैन का तस्कर, क्या सीख, घोड़े से उतर आए, उसके पास आए, तुम किस मोहब्बत से इस कुत्ते को खिला रहे हो? कहा अबू अब्दुल्ला, आपने देख लिया, फर्जंदे रसूल, असमें ये जिस निगाह से मुझे देख रहा था, मुझे ये भूखा मालूम हो रहा था, मेरी गैरत ने ये पसंद नहीं किया कि मैं खा लूँ इसके सामने रोटी बैठकर और इसको मैं ना खिलाऊँ, तो मैंने इसे भी खिलाया बराबर से, जितनी रोटी थी एक निवाला इसे खिलाता था एक निवाला। आपने कहा कि तू किसका ग़ुलाम है? नाम पूछा, उसके आका तक पहुँचे, कहा ये ग़ुलाम मैं ख़रीदना चाहता हूँ। कहा यबना रसूलल्लाह, ये आपके लिए मैं ऐसे ही दे देता हूँ। कहा नहीं नहीं, मैं ख़रीदना चाहता हूँ। कहा इसमें मसला ये है कि ये ग़ुलाम ऐसा है कि जो मेरी ये प्रॉपर्टी है, ये बाग है, इस बाग की रखवाली यही ग़ुलाम करता है। कहा बाग भी ख़रीद लूँगा तुझसे। ग़ुलाम को ख़रीदा, बाग को ख़रीदा, ग़ुलाम बाग ग़ुलाम के नाम लिख दिया, और ग़ुलाम को कहा तू अल्लाह की राह में आज़ाद है। याद रहेगा ये वाक़या हुसैन का, सखी हुसैन, मौला हुसैन,
मौला इब्ने मौला हुसैन, रहमते आलम का बेटा हुसैन। रसूलल्लाह रहमते आलम है ना, ये वाक़ याद रहेंगे। लोग आए दुनिया देखे, आप हजरात के नूरानी चेहरों को देखें, हम तो फजीलत के वाक़यात सुना रहे हैं, आप भी इख्तियार गिरिया कर रहे हैं, बस वक्त गुजर गया, ख़त्म हो गया। ये हुसैन, सुन लीजिए एक वाक़या और। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो व सलाम, कि हयात तैयबा में आपकी ज़िंदगी में, कूफे में, जिस वक्त आपकी ज़ाहरी खिलाफत का ज़माना था, कूफे में कहत पड़ा, कहत साली, बारिश नहीं हुई। लोग आए, या अमीर अल मोमिनीन, बारिश नहीं हुई, कहत साली है, ज़राअत नहीं हुई, बाग़ों में फल नहीं आए। आपने कहा अच्छा, आपने आका हुसैन को बुलाया, कहा हुसैन ज़रा दुआ तो करो बारिश के लिए। रिवायत में आका हुसैन ने दोनों हाथ बुलंद किए, परवरदिगार अल्लाहुम्म मुअतिल खैरात मुनज़्ज़िलिल बरकात अस्क़िना अरसिल अलैना अलैना समाअ मिदरारा व अस्क़िना मा गैसन गदका। दुआ फरमाई, परवरदिगार हमें पानी से सैराब कर दे। आका की दुआ ख़त्म नहीं हुई थी, ये वाक़या कूफे का है। ये वाक़या कूफे का है। अब्र आया, खूब बारिश हुई, कूफे में बारिश हुई, कूफे के अतराफ़ में बारिश हुई, दूर दूर से लोग आए, लोगों ने गवाही दी कि सारा सारा सहरा जल थल हो गया, जहाँ नशेब था वहाँ पानी जमा हो गया, और लोगों की शिकायत मिट गई। यही कूफा है जिसने हुसैन को प्यासा रखा। शबे हफ्तों में है ना, तारीख में यही है ना कि सातवीं मुहर्रम से पानी बंद हो गया। यही कूफा है जहां हुसैन की दुआ से जो कूफा सैराब हो चुका है, हुसैन का ये एहसान भूल गया। अजरुकुम अलल्लाह, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम हुसैन के। गम हुसैन में कभी आपकी आंखें खुश्क न हों। प्यास का सिलसिला शुरू हो गया, बंदिश आपका सिलसिला शुरू हो गया, दरिया पे पहरे बिठा दिए गए, खयाम हुसैनी में जो पानी है रफ्ता रफ्ता ख़त्म हुआ, और बच्चों की ज़बान पर अल आताश अल आताश। अब चंद शबें रह गई हैं, अब रोने में बुखल से काम ना लीजिएगा। इतना आंसू बहाएं कि गुनाह धुल जाएं, इतना आंसू बहाएं कि दिल की जमीन जरखेज हो जाए, इतना आंसू बहाएं कि जन्नत के बाग लहलहा उठें। आप अपने इन आंसुओं की कदर और कीमत जानते हैं? ये आपके आंसू हैं जो कभी दुर बन जाते हैं और रुमाले जहरा में जगह पाते हैं। ये आपके आंसू हैं जिनसे बाग़हाए बहेश्त रियाज़े खुल्द सैराब होते हैं। आंसू बहाएं, और ये तो सब तज़किरे,
इसी लिए किए जाते हैं ताकि वाकयात याद हो जाएं। करबला बेशक आका हुसैन की क़ुरबान गाह है, मगर इस क़ुरबान गाह में आका हसन का लहू भी शामिल है। आज ज़रा मुख्तलिफ तरीक़े से मैं मसाइब पढ़ूँगा। उमूमन एक शहादत पढ़ दी जाती है, नहीं याद रखें, पढ़ें देखें। आका हसन के पांच बच्चे पांच बेटे करबला में मौजूद थे। आका हसन, आका हसन, उन पांच के पांचों ने जंग की, हिस्सा लिया जंग में, जिहाद में, और तीन बच्चे कुर्बान हो गए, तीन बच्चे कुर्बान हो गए। ये कुर्बानियाँ वो हैं, सादा, सिर्फ सादा तारीख़ी बयान अर्ज कर रहा हूँ, कोई उसमें इबारत आरई नहीं है, कोई ज़ेब दास्तां के लिए इजाफा नहीं है, सिर्फ तारीख, सिर्फ तारीख, कोई शायराना बयान नहीं है, कोई ख़तीबाना बयान नहीं है, सिर्फ तारीख़ के जुमले ताकि याद रहें। और याद हैं आपको, मैं तो सिर्फ याद दहानी होती है मिंबर से मसाइब में, और क्या हो सकता है। आका हुसैन के, आका हसन के तीन बेटे आका हुसैन पे कुर्बान हो गए। जब आका इमाम हसन की शहादत हो रही थी, वफात हो रही थी, आका हसन ने जो वसीयतें की थी इमाम हुसैन से, कहा था भैया हुसैन मेरे बाद, ज़ाहिर है मैं इमाम वक्त हूँ, अब तुम इमाम वक्त हो, ये कायनात तुम्हारे हवाले, ये इस्लाम तुम्हारे हवाले, ये उम्मत तुम्हारे हवाले, और उसके बाद क्या कहा, ये मेरा कुनबा भी तुम्हारे हवाले, ये जो मेरे बच्चे आज यतीम हो रहे हैं भैया हुसैन, इन्हें बेटों की तरह तुम ही पालना। बेटा भैया हुसैन कासिम तुम्हारे हवाले, अब्दुल्ला तुम्हारे हवाले, मोहम्मद तुम्हारे हवाले। अपने बच्चों को आका हुसैन के हवाले किया, आका हुसैन, आका हुसैन। अभी सुन चुके हैं जो ग़ुलाम हबशी पे कैसी शफ़क़त करते थे, वो अपने भाई के बच्चों पे कितनी शफ़क़त करते हों। इसीलिए मैं कहता हूँ आका हुसैन ने कासिम को जीने के लिए पाला था, मरने की इजाज़त कैसे देते। जीने के लिए पाला था, जीने के लिए पाला था, मरने की इजाजत कैसे देते। इसलिए जनाब कासिम का उम्र की उम्र कितनी है, 13 बरस। अब्दुल्लाह असगर की उम्र कितनी है, 11 बरस। दोनों बच्चों का, बस आज दोनों बच्चों की शहादत की तरफ इशारा कर दूं, सिर्फ शहादत तो नहीं पढ़ पाऊंगा, इशारा कर दूं। एक जनाब कासिम हैं और एक उनसे भी छोटे हैं, जनाब अब्दुल्लाह असगर, अब्दुल्लाह असगर। दोनों बच्चों ने किस तरह आका हुसैन पर जान दी है। जनाब कासिम तो आप सुनते रहते हैं, शब भर माँ ने आरास्ता किया, सजाया, क्योंकि हसन का, कासिम का हुसन बेनज़ीर था। कैसा था, बस एक जुमला आप हजरात का सुना हुआ है, अक्सर कहता हूँ, जब जनाब कासिम निकले हैं खैमा गाह से जंग की तरफ, जंग गाह की तरफ गए, तो दुश्मन फौज ने गवाही दी, एक ऐसा बच्चा आया जिसका चेहरा बद्र कामिल की तरह था, 14वीं की चांद की तरह नूरानी बच्चा था, जो बच्चा दुश्मन की नज़र में 14वीं का चांद हो, अरे माँ की निगाह में कैसा। माँ की निगाह में कैसा होगा, चचा की निगाह में कैसा होगा, घर वालों की निगाह में कैसा होगा। कासिम आए, 13 बरस का सिन, 13 बरस का सिन, पुरसा दीजिए जनाब उम्मे फरवा को, पुरसा दीजिए भतीजे का, पुरसा हुसैन को दीजिए। कासिम आए और चचा से इजाज़त चाही, चचा ने इजाज़त पहले नहीं दी, क्या कहा, बेटा
तुम अपनी माँ की उम्मीद हो, माँ का सहारा हो। फौरन कहा, अम्मू जान, चाचा जान, अरे मेरी माँ ने सजा के भेजा है, ये तलवार माँ ने बांधी है कमर में, मेरी माँ राजी नहीं होंगी अगर मैं कुर्बान ना हुआ। कई मर्तबा कासिम ने इल्तिजा की, इसरार किया। उसके बाद तारीख में है, मकातिल में है, रिवायतों में है, आका हुसैन ने एक भतीजे को सीने से लगाया, इतना रोए कि इधर चचा खश खा के गिरे, उधर भतीजा खश खा के गिरे। कासिम का जुदा करना हुसैन के लिए आसान नहीं था, आसान नहीं था। बिलाखर बहुत सी तफसीलात जो आप सुनते रहते हैं मुख्तलिफ जाकिरों से, उसे मैं जिक्र नहीं कर रहा हूँ, वक्त भी नहीं आए हैं। जनाब कासिम ने इजाज़त ले ली चचा से, मैदान में गए। अंदाज क्या है ज़रा देखिए तो, मासूमियत का क्या आलम है, शुजात कैसी है, बहादुरी कैसी है, दुश्मन से बेपरवाही कैसी है, ज़िंदगी और इस दुनिया से बेपरवाही कैसी है। कहते हैं कि ज़रा भी जिस्म पर नहीं थी एक हल्का सा कुर्ता, और घोड़े पर तशरीफ फरमा हुए तो पांव रिकाब तक नहीं पहुंचता था। दुश्मन ने देखा तो नालेन का तस्मा टूटा हुआ था। जंग के लिए जा रहा है शहजादा, जंग के लिए जा रहा है इमामजादा। और बस अब तफसील नहीं अर्ज करूंगा, चूंकि दूसरे भाई का भी तस्करा मैं कह चुका हूं करना है इस वक्त। जनाब कासिम गए भरपूर जंग की, बड़े बड़े नामी गिरामी पहलवानों को तह तेख किया, मगर हल्का करके इमाम हसन के इस चांद को हाले में लेकर हर तरफ से जब शहीद करने की कोशिश हुई और एक शकी रूबरू आया तो एक मर्तबा ऐसा गुर्ज गरा सरे मुबारक पे लगा, बच्चे से कासिम से घोड़े पर ठहरा ना गया, जमीन पर आते आते आवाज दी, चाचा जान मदद को आइए। बहुत रोएंगे आप, बहुत गिरिया करेंगे, अरे मुहर्रम की मजलिसें तो होती ही हैं गिरिए के लिए। फजाइल सुनिएगा पूरे साल के साल, ये तो दिन है रोने के और पुरसा देने के, और वो भी कासिम के गम में रोना। सुनिए, आका गए जब गए तो आपने देखा कि एक शकी है जो चाहता है कि जनाब कासिम का सर जुदा करे। इमाम से देखा नहीं गया, तलवार खींच के हमला आवर हुए, कहा वाय हो तुझ पर, लानत हो तुझ पर, लानत हो तुझ पर, वाय हो तुझ पर, मेरे रहते हुए मेरी निगाहों के सामने कासिम का सर जुदा करना चाहता। उस शकी को बचाने के लिए जो दुश्मन फौज आई, इधर का लश्कर उधर, उधर का लश्कर इधर, अरे कासिम, आका हुसैन को एक जुमला कहना पड़ा, एक जुमला। क्या जुमला था? मेरे बच्चे कासिम, मुझे शर्मिंदगी है, मैं शर्मिंदा हूं कि तुम मदद के लिए पुकारो और मैं मदद भी ना कर पाऊं। अजरकुम अल्लाह, खुदा आपकी जिंदगियों में बरकत अता फरमाए, आप खूब पुरसा दे रहे हैं। बस कासिम के छोटे भाई का कारनामा भी सुन लीजिए, ये कारनामा उस वक्त है जब सब खत्म हो चुके हैं, असगर भी शहीद हो चुके हैं। आका हुसैन जब घोड़े से जमीन पर आए, आका हुसैन जब घोड़े से जमीन पर आए तो दरे खैमा से एक बच्चा निकला 11 बरस का, और उसने देखा कि कोई शकी है,
जो चचा के सर पे गुर्ज लगाना चाहता, बच्चा बढ़ा और उसने आके अपना सर चचा के, अपना हाथ चचा के सर पे रखा और कहा, ओ शकी मेरे रहते हुए मेरे चचा को ज़बह करेगा। क्या बहादुरी है, क्या शुजाअत है। एक मर्तबा उस शकी ने तलवार लगाई, बच्चे का हाथ कट गया, बच्चा बिलखने लगा, हुसैन ने सीने से लगाया, इधर हुसैन ने सीने से लगाया, हुरमुला ने तीर का निशाना लिया। ये हसन का बच्चा हुसैन के सीने से लगकर शहीद हो गया। वाह हसना, वाह कासिमा, वाह हुसैन। ہماری اس مختصر سی عبادت عزا کو قبول فرما معبود پروردگار، ملت اسلامیہ کو پروردگار تہذیب محمد و آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے پروردگار۔ جو مسلمان غفلت میں ہیں، حسین کا مرتبہ نہیں پہچانتے، انہیں آقا حسین کی معرفت عطا فرما پروردگار۔ معبود ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما پروردگار۔ انسانیت بلک رہی ہے، انسانیت کراہ رہی ہے، انسانیت بے چین ہے۔ تمام انسانوں کو شہادت حسینی کے صدقے میں امن اور عافیت کی زندگی عطا فرما پروردگار۔ انسانی معاشروں سے جہالت کو، غربت کو، بیماریوں کو دور فرما پروردگار۔ ہمارے سروں پر رہبر عالی قدر حضرت آیت اللہ العظمہ خامنہ ای کا سایہ برقرار رکھ پروردگار۔ ہمارے سروں پر حضرت آیت اللہ العظمہ سید علی سیستانی کا سایہ برقرار رکھ پروردگار۔ جتنی مرجعیات رشیدہ ہیں ان کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ اے پروردگار۔ معبود اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے۔ آپ حضرات سے خصوصی التماس ہے، دو التماس ہے۔ ایک تو یہ کہ حفیظ حسین تنظیم کے بچے 27 اگست کو ایک بلڈ ڈونیشن کیمپ لگا رہے ہیں، آپ حضرات ان کے ساتھ تعاون کریں۔ پروردگار آپ کی زندگیوں میں قوت حیات اور برکتیں عطا فرمائیں۔ اور یہ چند نام خصوصیت سے دیے گئے ہیں، سید عادل حسین، یہ بچہ نوجوان بچہ، نوخیز بچہ، ابھی یہیں کہیں 3 منزلہ عمارت سے گر کر زخمی ہو گیا ہے اور اس کا آپریشن ہونا ہے، آپ حضرات اس کی صحت و زندگی کے لیے دعا کیجئے گا۔ ایک بچی ہے نزہت فاطمہ، اسے ایک مہلک بیماری بتائی گئی ہے سرطان کی، کل اس کا آپریشن ہونے والا ہے، اس کی صحت کے لیے بھی دعا فرمائیے گا۔ اور سید محمد باقر، ان کو بھی آپ اپنی دعا میں شامل رکھیے گا، اور انہیں غالباً بلڈ کی ضرورت ہے یا انہیں بلڈ کینسر ہے، پروردگار انہیں صحت و عافیت عطا فرمائے۔